बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये जो CG125 हमारे पास आया है, इस बाइक में प्रॉब्लम ये है कि कस्टमर का ये कहना है कि जब इस बाइक पे थोड़ा सा लोड आ जाता है तो बाइक के इंजन के अंदर शोर ज़्यादा पैदा होता है और बाइक उस हिसाब से चलती नहीं है। और अक्सर ये भी होता है कि जब हम बाइक को चला रहे होते हैं सिंगल सवारी पर भी क्लच फुल हमने छोड़ दिया होता है, उसके बावजूद बाइक ऐसे लगती है कि जैसे हाफ क्लच में है। तो सबसे पहले हम इसको टेस्ट कर लेते हैं ताकि हमें पता चल सके कि इस बाइक में एग्जैक्ट फॉल्ट क्या है। जी, इस बाइक को हमने टेस्ट किया। जब हम इस बाइक को चला रहे होते हैं तो इस बाइक के इंजन में शोर ज़्यादा पैदा होता है और बाइक उस तरह से परफॉर्म नहीं कर रही होती। और कस्टमर का ये भी कहना है कि ये जो बाइक है मैक्सिमम 80 की स्पीड तक ही जाती है, इससे ज़्यादा की नहीं जाती। इंजन के अंदर शोर ज़्यादा पैदा हो रहा होता है और जो RPM है वो फुल होते हैं लेकिन बाइक नहीं दौड़ रही होती। पहले ये प्रॉब्लम नहीं थी, अब ये प्रॉब्लम आने लग गई है। अब हम आपको बताते चलें कि इस तरह का फॉल्ट अगर आपकी बाइक में भी हो तो समझ लें कि आपकी बाइक की क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स जो हैं वो ख़राब हो चुकी हैं। क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स की जो लाइफ होती है ऑलमोस्ट 30,000 किलोमीटर होती है। 30,000 किलोमीटर के बाद क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स जो हैं बिल्कुल ख़राब हो जाती हैं। अगर आप 1 नंबर इंजन ऑयल डालते हैं तो तकरीबन 30,000 किलोमीटर तक आपकी बाइक चल जाती है सही तरीके से चलाने से। बाकी ज़्यादा ट्रैवलिंग हो, लॉन्ग ट्रैवल ज़्यादा करते हों तो उस हिसाब से थोड़ा पहले भी ख़राब हो जाती हैं। लेकिन जो लोग बिल्कुल बाइक को आराम से चलाते हैं, ज़्यादा लॉन्ग सफ़र नहीं करते, तो उनकी इससे ज़्यादा भी चल जाती हैं। लेकिन एवरेज जो है 30,000 किलोमीटर के बाद आपको आपकी बाइक की जो क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स हैं वो रिप्लेस करवा लेनी चाहिए ताकि आपकी बाइक के इंजन की जो परफॉर्मेंस है वो डाउन ना हो। क्योंकि क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स जो है इंजन की पावर जो है गियर बॉक्स तक ट्रांसफ़र करता है, लेकिन इंजन पावर पूरी बना रहा होता है गियर बॉक्स तक। अगर जो पावर ट्रांसफ़र ना हो तो इस दौरान आपकी बाइक की जो फ्यूल एवरेज है वो डिस्टर्ब होगी, क्योंकि इंजन ने पूरी स्ट्रगल करनी है और पूरी पावर बनानी है। वो पावर व्हील तक नहीं पहुंचेगी तो आपकी बाइक उतना सफ़र तय नहीं करेगी, जिससे आपकी बाइक जो है पेट्रोल ज़्यादा खर्च करेगी। अगर जो आपकी बाइक में भी कोई इस तरह की सिचुएशन हो तो काइंडली आप अपनी बाइक की क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स जो हैं वो ज़रूर रिप्लेस कर लें। क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स डालने में कितने एक्सपेंस आते हैं वो सारी की सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। उससे पहले आपने बाइक की जो है क्लच साइड को खोल लेना है। मुकम्मल तौर पे क्लच साइड खोलनी है जिस तरह आपने इस वीडियो में देखा है। आप खुद भी अपनी बाइक की क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स रिप्लेस कर सकते हैं अगर आपके पास टूल्स हों तो। अभी आप देख सकते हैं क्लच बॉक्स जो है वो हमने अलग कर लिया है, जिसमें क्लच होजिंग होती है। क्लच होजिंग आप देख सकते हैं वो भी डैमेज है। क्लच प्लेट्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा निशान आ चुके हैं, जिसकी वजह से जो क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स है वो आपस में मिल के नहीं चलती, वो स्लिप हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो इंजन की पावर है पिछले व्हील तक नहीं पहुंच पाती और बाइक आपकी सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाती। क्लच होजिंग जो है इस बाइक की वो टोटली फारिग है, बिल्कुल घिस चुकी है और क्लच प्लेट्स प्रेशर प्लेट्स भी हमें रिप्लेस करनी पड़ेंगी। क्लच प्लेट्स और जो प्रेशर प्लेट्स हम डाल रहे हैं इस बाइक में वो क्रॉनलिफान कंपनी की क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स होंगी। इनको डालने के बाद आपको टेस्ट भी करवाएंगे। इनकी जो क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स होती हैं क्रॉनलिफान कंपनी की, क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। 5 अदद क्लच प्लेट्स होती हैं और 4 अदद प्रेशर प्लेट्स होती हैं क्रॉनलिफान की पैकिंग में, और हर क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स के ऊपर क्रॉनलिफान भी मेंशन होगा, वो आप चेक कर सकते हैं। CG125 में आप क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स क्रॉनलिफान की डाल देंगे, इंशाल्लाह आपकी बाइक अच्छे खासे टाइम तक सही चलेगी, परफॉर्मेंस भी आपको सही देगी। ठीक है, अब एक क्लच प्लेट आपने रखनी है, उसके बाद एक प्रेशर प्लेट आपने रखनी है, फिर एक क्लच प्लेट्स रखनी है, फिर एक प्रेशर प्लेट रखनी है। जो प्रेशर प्लेट्स होती हैं उनके ऊपर ऑयलिंग लगी होती है, आपको लुब्रिकेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप करना चाहें तो कर भी सकते हैं। जब आप क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स फिक्स कर लें तो जो क्लच होजिंग है ये बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। अगर जो डाउन होगी तो आपकी बाइक की जो क्लच प्लेट्स हैं वो प्रॉपर परफॉर्म नहीं करेंगी। अब बारी आ जाती है क्लच होजिंग को, क्लच बास को मुकम्मल
तौर पे क्लच बक्से को इंजन के साथ फिक्स करने की। इंजन के साथ फिक्स करने का बहुत ही आसान तरीका है। इंजन के साथ फिक्स करने के बाद आपने एक अदद लॉक लगा देना है। लॉक को अच्छी तरह लगाने के बाद क्लच बक्से के 4 अदद स्प्रिंग होते हैं। अगर ये स्प्रिंग भी नरम हो तो फिर भी इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है आपकी बाइक के साथ। लेकिन ये जो बाइक है इतनी ज़्यादा पुरानी नहीं है, न्यू बाइक है, तकरीबन 2020 मॉडल है, चली ज़्यादा हुई है। क्योंकि जिनकी ये बाइक है उनका ये कहना है कि हम मुसलसल लॉन्ग ट्रैवल करते रहते हैं इस बाइक पे, इस वजह से जो क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स हैं वो जल्दी ख़राब हो गई हैं। तो बक्से के स्प्रिंग लगाने के बाद आपने बक्सा केस लगाना है। उसके 4 अदद 10 mm के बोल्ट्स होते हैं, वो लगाने के बाद बोल्ट्स को अच्छी तरह टाइट कर देना है। फिर आपने बेरिंग चेक कर लेना है। अगर बेरिंग के अंदर फ्री प्ले ज़्यादा हो तो बेरिंग भी आपने ज़रूर रिप्लेस करना है। जो भी आप बेरिंग लगाएं, जिस भी कंपनी का लगाएं, उसकी सीलें दोनों साइड की निकालने के बाद ही आपने लगानी है। उसके बाद सेंट्रीफ्यूगल फ़िल्टर आपने लगाना है। उसकी आउटसाइड वाशर और उसका नट लगाने के बाद नट को अच्छी तरह आपने टाइट कर देना है गन की मदद से। बहुत सारे दोस्त इसको ऑयल कूपा भी कहते हैं। जब हमने इसको खोला तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन था। इस कार्बन की वजह से आपकी बाइक का जो इंजन ऑयल है बहुत ही जल्दी काला हो जाता है, लुब्रिकेशन कम हो जाती है। अगर आप 20,000 किलोमीटर के बाद इसको वॉश नहीं करेंगे तो आपकी बाइक का इंजन ऑयल बहुत ही जल्दी ख़राब होगा। हर 20,000 किलोमीटर के बाद एक बार खुलवा के सेंट्रीफ्यूगल फ़िल्टर को ज़रूर वॉश कर लेना चाहिए, जिससे आपकी बाइक के इंजन का ऑयल जल्दी ख़राब नहीं होगा। क्लच साइड कवर का जैन पहले वाला ख़राब हो गया था, वो हम रिप्लेस कर रहे हैं। उसके बाद क्लच साइड कवर लगाना है। उसके बोल्ट्स को अच्छी तरह टाइट कर देना है। मेन फुटबार लगाना है। मेन फुटबार के बोल्ट्स को अच्छी तरह टाइट करने के बाद हमने आरपीएम केबल लगा देनी है साफ़ करके। आरपीएम केबल लगाने के बाद आरपीएम केबल का स्क्रू होता है, उसको लगा के उसको अच्छी तरह टाइट कर देना है। क्लच वायर को लगा देना है। क्लच वायर को लगाने से पहले अच्छी तरह लुब्रिकेट कर लेना है। फिर आपने किक को एग्जैक्ट जगह पे लगाना है प्रॉपर टाइमिंग के साथ। ज़्यादा आगे या ज़्यादा पीछे लगाने की ज़रूरत नहीं है, जिससे आपकी बाइक स्टार्ट करने में आपको प्रॉब्लम होगी। उसके बाद सलेंसर लगाना है। सलेंसर की वाशर ज़रूर रिप्लेस कर लेनी है सलेंसर लगाने के पहले। बस इतनी सी देर में अगर आपके पास टूल्स हों तो आप खुद भी अपनी बाइक के क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स रिप्लेस कर सकते हैं। अगर आप क्रॉनली फान की क्लच प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स और ये सारी चीज़ें डालते हैं तो तकरीबन 1500 से 2000 रुपये एक्सपेंस आ जाते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।